एबीएस बिल्कुल 90% काम कर रहा है अभी। देखिए बिल्कुल सही है, आगे वाला चक्का जाम नहीं हो रहा है अभी। तक उठाए आराम से 100 में बाइक को उठा दे और बिल्कुल एबीएस काम कर रहा है अभी। आगे वाला पहिया जैसे जाम होना चाहता है ऐसे फुल रिलीज कर रहे हैं अभी, बिल्कुल सक्सेस है दोस्तों। एबीएस का काम है बिल्कुल 90% सक्सेस हो गया। ठीक है सर, तो दोस्तों फुल सक्सेस है एबीएस। आ गया गैरेज में।